बिस्मिल्लाह, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, रहीम अल्लाह के नाम से शुरू करता हूँ जो बहुत मेहरबान नायात रहम करने वाला है पिछले तीन महीने तकरीबन मैं पाकिस्तान रहा और इस दौरान पाकिस्तान रेलवे से जितना सफ़र किया इतना सफ़र गालेबन कभी भी नहीं किया होगा और इस दौरान बाज़ चीज़ें ऐसी देखने में आई जो तकलीफ़ दे भी थी और हमारी कौम की ज़हनीत की अक्सी भी करती थी ना वो कौम जिसका मैं हिस्सा हूँ जिसमें मैं पैदा हुआ पला बढ़ा और आज तक उसी कौम का हिस्सा हूँ सबसे पहले हम मुसलमान हैं फिर हम पाकिस्तानी हैं और उसके बाद उस इलाके के हैं जहाँ अल्लाह ताला ने हमें पैदा किया इसमें कोई बुराई नहीं है अल्लाह ने ख़ुद कहा है कि मैंने तुम्हें मख्तफ तुम्हें कौमें बनाया शूब बनाया ट्राइब बनाया कबीले बनाया ज़बानों वाले बनाया उसको हम अपने आप को उन इलाक़ों से मौसू करें कोई बुराई नहीं है इसमें मगर सबसे पहले मुसलमान हैं तो एज ए मिनहैल कौम हम, हमारी क्या ज़हनी कैफ़ियत है वो मुझे अल्लाह का शुक्र है मैंने ख़ुद ग़ौर करने की कोशिश की ये चीज़ अचानक मेरे सामने आई तो इस पूरे माशरे की शक्ल उसका रंग ढंग खुद ब खुद एक वाक़ा देख कर भी समझ में आ जाता है ना मैं जिस में सफ़र कर रहा था मैं अल्लाह का बड़ा करम अदा शुक्र अदा करता हूँ कि उसने इतना रहम है कि एक अच्छे दर्जे में सफ़र कर रहा था मैं उस क्लास में उस पूरी बोगी में तकरीबन नौ कम्पार्टमेंट होते हैं छोटे छोटे ना किसी ज़माने में वो कूपे कहलाते थे और हर कूपे में छः आदमियों के रहने की जगह छः आदमियों के बैठने की और लेटने की जगह होती है साहिवाल से नवाबशाह तक का किराया तकरीबन पाँच साढ़े पाँच हज़ार है और साहिवाल से कराची तक का किराया कम से कम आठ हज़ार है और लाहौर से कराची तक का किराया मुझे मालूम नहीं कमो बेश दस हज़ार आठ से दस हज़ार रुपये ज़रूर होना चाहिए अगर उन की आप पहले देखिए कि सहूलत क्या है उसमें उसमें अगर वाशरूम में जाएं आप तो जो पानी की टूटी है जहाँ से पानी लेता है इंसान वाशरूम में जाने के लिए छः सात दफ़ा जब सफ़र किया तो दो या तीन दफ़ा वही बोगी मिली मुझे और वही टूटी थी जो टूटी हुई थी टूटी जिसमें से पानी आता है वो टूटी हुई थी और उसमें शॉपिंग बैग का एक छोटा सा टुकड़ा लपेट कर अंदर घुसाया हुआ था गालिबा दो या तीन मरतबा सेम चीज़ मुझे नज़र आई मैंने वहाँ जो कंडक्टर गार्ड होते हैं उनसे उनसे जिक्र किया अदब के साथ गुफ्तगु की हाँ और देख खुशी तो होती है कि ये सब लोग इनकी दाढ़ियाँ हैं माशाल्लाह लगता है अल्लाह का खौफ होगा और होगा ज़रूर उनके दिल में मैंने कहा सर आप इतना एक एक मुसाफिर से किराया ले रहे हैं और उसे क्या सहूलत दे रहे हैं पानी लेने तक की सहूलत नहीं है मैंने उनसे कहा कि फ़जर की नमाज के लिए जब मैं गया वहाँ पर तो वहाँ पर ऊपर से पानी टपक रहा था यानी ना आप बैठ सकते हैं ना खड़े हो सकते हैं वहाँ पर ना। और यकीन करें मैंने फिर दीवार पर हाथ लगाकर मट्टी थी कि नहीं थी मैंने तयमून करके नमाज पढ़ी वहाँ पर ना हाँ जी देखेंगे वो आपकी कम्प्लेंट पहुँचा देंगे ऐसा जैसे एक उनका हर रोज़ का मामला है ना इससे भी जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट चीज़ मैंने नोट की उस बोगी में तकरीबन मैंने जैसे अर्ज की नौ तकरीबन छोटे छुड़ छोटे कमरे होते हैं और हर में छः आदमियों के बैठने की जगह होती है तो जो किराए का हम बात कर रहे थे अगर रुपए आठ हजार रुपए भी किराया है अगर उसका तो अंदाज़ा लगा लीजिए तकरीबन नौ जो कंपार्ट बने हुए थे उनमें चौवन मुसाफिरों की जगह होती है उन नौ कंपार्टमेंट में से अल्लाह आपका भला करे पांच कंपार्टमेंट जो है वो रेलवे के महकमा और पुलिस के लोग इस्तेमाल कर रहे थे यानी जहाँ से रेलवे पैसे बनाती है उनमें से पांच से मुराद ये तीस आदमियों का किराया रेलवे नहीं लेना चाहती अयाशी के लिए अपने लोगों के और पुलिस को दिए हुए उन्होंने और कमाल ये है कि हम मुसाफिर के जो अपने कंपार्ट होते हैं छोटे छोटे कमरे होते हैं उनमें बाहर और अंदर सिर्फ हैंडल लगा हुआ होता है हम हैंडल ही खींच कर दाखिल होते हैं सिर्फ अंदर से लाग कर लेते हैं मैंने खूब इन आंखों से अपनी इन गुनागार आंखों से खड़े होकर मुशाह किया क्योंकि जब मुझे स्ट्राइक हुआ ये कि क्या हो रहा है तो मैंने मुसलसल गौर किया मैं नहीं चाहता था कि कोई झूठी चीज़ आपसे बयान करूं और इन शाह ताली आइंदा भी हमारी यही कोशिश रहेगी कि जब तक कोई चीज़ अथेंटिक ना हो उसे हम बयान नहीं करेंगे मैंने देखा कि उन पांच कमरों में जो लोग इस्तेमाल कर रहे थे उनके पास अपनी चाबियाँ थीं और वो चाबी भी एक गोल किस्म की थी वो गोल किस्म की चाबी को अंदर घुसाते हैं दरवाज़ा खोल अंदर घुस जाते हैं उसमें से इन लोगों में रेलवे के जो महकमा था एक कमरे में खाकी लिबास था वो रह रहे थे एक में सफेद लिबास था वो रह रहे थे एक में तकरीबन हल्का बिलू या डार्क बिलू था वो रह रहे थे पांच कंपार्ट इनके पास थे पांच कंपार्ट से मुराद ये है कि तकरीबन तीस सीटें हर रोज़ इस्तेमाल करते हैं ये तीस सीटों से मुराद है तकरीबन ढाई लाख रुपए सिर्फ कराची जाने की तरफ ना वो भी लाहौर से वहाँ तक और ऐसी ही ट्रेन जो एक कराची से लाहौर की तरफ चलती है उसी दौरान वो ट्रेन कराची से लाहौर की तरफ भी चलती है तो ये पांचों कंपार्ट इन्हीं के कब्जे में रहते हैं अगर आप इंटरनेट पे जाएं तो बुक पाएंगे आप ना जैसे उन्होंने कहा कि ऑनलाइन बुक कर लीजिए ज़्यादातर आप जाएंगे क्योंकि बाकी बिजनेस क्लास में कितनी सीटें रह गई चौवन सीटों में से तीस सीटें तो इनके पास है तेईस करोड़ का मुल्क है उसमें खालिज एक ट्रेन के लिए जब ये चौबीस सीटें हमारे पास होंगी मोस्ट ऑफ द टाइम आप देखेंगे कि बुक मिलता है आपको क्योंकि वो इनकी अयाशियों के लिए मुख्त किए गए हैं वो ये पैसा नहीं बनाना चाहते अंदाज़ा लगाएं नाम यानी उन लोगों को जो जो तनख्वाहें ले रहे हैं वहाँ से जो मेरा आत ले रहे हैं रेलवे से जिन्हें कॉम करोड़ों अरबों रुपए ज़्यादा देती है ये कमा कर नहीं देते हमें कौम को कमा कर नहीं देते फिर भी कॉम पाल रही है इन्हें उस कौम के पालने को तनखा की सूरत में तो ये लेते ही हैं मगर वो कौम जो कहती है कि इसके पैसा बनाओ वहाँ पैसा नहीं बनाते उन्हें अपनी क्योंकि सब ऐसे ही होते हैं ये और मैं गर्मियों के महीने की बात कर रहा हूँ जुलाई अगस्त सितंबर अक्टूबर ये सारे गर्मी के महीने थे पुलिस वाले भी सारी रात उसी में रहते हैं अंदाज़ा लगाया है ना कोई पूछने वाला नहीं है कभी कभी दिल में ख्याल आता है कि किसे वकील करूँ किससे मनसफी चाहूँ कहाँ जाएंगे आप किससे कहेंगे आप कौन है जो इस बात को हल कर सके खुदारा कुछ तो सोचिए ना कोई नहीं पहुंचेगी मेरी आवाज जो मैं आप तक कह रहा हूं मेरा ज्यादा से ज्यादा गांव वाले हैं गली वाले हैं मोहल्ले वाले हैं वो सुन लेगी नकारखाने में तूती की आवाज़ भी बुलंद होती होगी मेरी आवाज़ तो इतनी भी बुलंद नहीं होगी ये तो एक छोटी सी वो बात कर रहा हूं जो मेरी आंखों ने खुद देखी है अंदाज़ा लगाइए कि उससे पैसे बना सकते हैं ये कितने खाली नहीं जाएगा यकीन करें अल्लाह ने उस मुल्क में लोगों को इतना दिया है मगर क्या करते हैं जब आप ऑनलाइन जाएंगे बुक है वो क्योंकि तीस पर तो ये जो हमारे वॉयस राय हैं ये सब बैठे हुए सफ़र कर रहे हैं उसमें पुलिस वाले मेरे ख्याल पाँच मिनट का भी चक्कर नहीं लगाते आकर अंदर बैठ जाते हैं वो तीन की चार की तीन ड्रेस तो मैंने खुद देखे रेलवे के ना एक साहब थे उनका सफ़ेद सा कोट था मोटी मोटी जेबें जिनमें वो अपनी कापियाँ रखते हैं एक है खाकी ड्रेस था उनका उनकी भी जेब में मोटी मोटी डायरी हैं एक है सफ़ेद खाकी हरे रंग वाले थे वो नीले रंग वाले थे वो वो ज़रा ज़्यादा मुहसिब थे उन्होंने पेंट भी पतलून भी अच्छी पहनी हुई थी कमीज़ें भी अच्छी थी मगर सब मुफ्त में उन सीटों पर बैठ कर सफ़र कर रहे थे जो सीटें इसलिए लगी हुई हैं ताकि आवाम वो सीट पर बैठकर अच्छा सफ़र कर सकें उसके बदले लाखों रुपए पाकिस्तान रेलवे को दे सके नहीं है कोशिश करें मेरे भाई अगर आप सफ़र करते हैं तो अपनी शिकायत ज़रूर लिखवाएं उन लोगों को ना अल्लाह मेरी इस छोटी सी गुजारिश को भी आप लोगों तक भी यही है कि जब भी बात करें कम से कम इन बातों को उजागर करें जरूर दूसरे तक जरूर पहुँचाएं इनशाला तला ऐसा नहीं है ये अल्लाह का तरीका तब्दीली अल्लाह का तरीका है तब्दीली अल्लाह का तरीका है यकीन करे अल्लाह की ये कायनात हर रोज घूम रही है एक सेकंड जो इस कायनात में मेरी और आपकी जिक्र में एक सेकंड और एक मिनट जो गुजर गया क्यामत तक वो वापस नहीं आएगा अगर तब्दीली नहीं होती तो वह तो रुका रहता तब्दीली आएगी जरूर ताला ये माहौल नहीं रहेगा हाँ ये माहौल चाहता है मुझसे और आपसे कि मैं बदलूं उस सांचे में ढलूँ जिस सांचे में उस अजीम इंसान ने जिसका नाम मोहम्मद अलातम था दोस्तों हमें जगाने के लिए वो इनकलाबी प्रोग्राम शुरू किया वो इनकलाबी पैगाम कुरान सुन्नत है इन शाह इसी के लिए तगोद करते रहेंगे बात करते रहेंगे जगाते रहेंगे अल्लाह ताला मुझे और आपको अमल करने के तोफ़ी तरमाए व म मालाना अलबलागुलबीन व आखिर दावाना अनिलहमदल्हर रबीन